जब भी मैंने कुछ उल्टा करना होता है, मैं ऐसे मासूम बनकर बैठ जाता हूँ। देखने वाले सभी कहते हैं कितना प्यारा है, सो क्यूट। लड़कियों को तो शर्म ही नहीं आती, मेरे पीछे पड़ जाती हैं और मेरे माइंड में ऐसी गेम चल रही होती है, इनको पता चल जाए ये सारे हक्के बक्के रह जाए। जब भी मैंने कुछ उल्टा करना होता है, मैं ऐसे मासूम बनकर बैठ जाता हूँ। देखने वाले सभी कहते हैं कितना प्यारा है, सो क्यूट। लड़कियों को तो शर्म ही नहीं आती, मेरे पीछे पड़ जाती हैं और मेरे माइंड में ऐसी गेम चल रही होती है, इनको पता चल जाए ये सारे हक्के बक्के रह जाए। जब भी मैंने कुछ उल्टा करना होता है, मैं ऐसे मासूम बनकर